एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामने आसी तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आज कमिब रातिर तापमात्रा पुणी अस्तव्यस्त कर घन कुहुड़ी तेज जहाँ जमापड़ी आगामी दिन में अत्यधिक कुहुड़ी एवं थंडार अनुभूति रही तेज यह आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केउ सब जिला वार्निंग जारी होती एवं केउ जिले में केते प्रतिशत यार प्रभाव रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर पूर्व वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखते जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल पाइपर तेज लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। वर्तमान जहाँ सूचना मिली आज कमिब रातिर तापमात्रा आसंता 3 दिन जाए पारद 2 ରୁ 4 डिग्री कमिबार संभावना रही पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर आसंता काली राज्य में पुणी कुहुड़ी बढ़िबा नहीं पूर्वानुमान कर जलवायु केन्द्र पक्षर राज्य में वर्तमान दिन और रातिर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू अधिक रही प्रायतः दिन सर्वोच्च तापमात्रा 33 डिग्री सेल्सियस उपर रही सेपरी रातिर तापमात्रा 22 ରୁ 25 डिग्री पर्यंत पहुंची वर्तमान गुरुचाप बलय दुर्बल होगा सह उत्तर पश्चिम दिगरे पवन आसी याफल अभ्यंतर ओडिशा रे तापमात्रा अधिक खसिब उपकूल तापमात्रा कमिले ठंडा बेसी बढ़ी पारे बोली कहुई जलवायु केन्द्र पक्षर आउ 3 दिन घन कुहुड़ी हेबा नहीं अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र पक्षर विभिन्न जिला को घन कुहुड़ी येलो वार्निंग जारी कर सेपरी आज जगतसिंहपुर खोर्धा पुरी कटक नयगढ़ जिले में घन कुहुड़ी नहीं येलो वार्निंग जारी कर सेपरी राज्य में विभिन्न अंचल में वर्षा हेबा नहीं पूर्वानुमान कर जलवायु केन्द्र पक्षर आज केन्दुझर गंजाम गजपति रायगड़ा नवरंगपुर एवं कोरापुट जिलार गोटे कि 2टी स्थान में हालुकर मध्यधर वर्षा हेबार संभावना को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर अलर्ट रहतु तेज आपण क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में वर्षा एवं कुहुड़ी थंडार परिमाण किभली रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु तेज यह आज मुख्य खबर जब वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ जदि आम चैनल अच्छा प्रथम थर पर आम चैनल वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखते जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल पाइपर। रिपोर्ट मिलन ओडिशा।